मैं तो इसने जो विधायक है इसने जितना भ्रष्टाचार करा है इससे हिसाब चुकता करके और इससे सारा माल लूट के तुम्हारे घरों में बचा इसकी बदले की बात करें इनकी ऐसे की तैसी पूरे बार जेल का इनकी ऐसी की तैसी ये मुझे मेरे वो एक कोई प्रोग्राम था उनकी फोटो खींच के मुझे बता रहे हैं कि ये कट्टर हिंदू है हिंदू मुस्लिम सब भाई भाई है मेरे भाई का जलवा इस उधर यहाँ पर यहाँ ये जो तुम्हारा विधायक है मैं राजनीति में भरू भाई मैं वर्कशॉप खोल रखी है ऐसे लोगों की डेंट पेंट जो ना ठीक करने का मुझे हुनर है क्योंकि मैं मुलायम सिंह यादव का कट्टर शिष्य हूँ मैंने भाजपा में रहते हुए भी अपने गुरु मुलायम सिंह यादव की तस्वीर नहीं उतारी एक भी दिन इनकी ऐसी की तैसी ये मुझे मेरे वो एक कोई प्रोग्राम था उनकी फोटो खींच के मुझे बता रहे हैं कि ये कट्टर हिंदू है हिंदू मुस्लिम सब भाई भाई है भ्रष्टाचार करा है इससे हिसाब चुकता करके और इससे सारा माल लूट के तुम्हारे घरों में बचा और ये जो प्रशासन शासन मुकदमे की बात करे इनकी ऐसी की तैसी होने वाला जेल का प्रत्यय मेरे पास मुकदमा लगाएंगे तो कहने का मतलब ये है एक ध्यान रखना बस मेरे लिए थोड़ी सी नई धरती है मुझ पर बेईमानी नहीं आती मैं इस देश के महापुरुष और क्रांतिकारियों को आदर्श मानकर इस देश की राजनीति में आया था मैं बहुत भोला भाला सा हूँ साफ सुथरी बात कहता हूँ मुझ पर झूठ बनावट की बातें नहीं हो पाती मैं हूँ अगर किसी का जाने अनजाने में मैं सम्मान नहीं कर पाऊँ जिस सम्मान के आप काबिल हो और उसके लिए अपना भाई समझ कर फिर माफ करेगा देखिए ना इतना वायदा कर रहा हूँ मुझे अपने यहाँ जमा लिया जमींदार तो मैं तुम्हारे यहाँ का हूँ तुम्हारे बराबर का गारापुर में चमड़ुआ में मेरी बैठक है वो दूसरी विधानसभा में लेकिन फूलपुर में कोकापुर में मेरी जमीन है गारापुर में भी है 9 अप्रैल को यहाँ भूपेंद्र यादव वो था तहसीलदार मैं 9 अप्रैल को यही आया था और मेरी इसमें जो एक्सप्रेस वे गया है गंगा जी जो एक्सप्रेस बना है ठीक है चरण भाई तो वहां पर मैं यहाँ बैनामा करने आया था उसमें मेरी जमीन गई है हाईवे में मेरे नाम बैनामा है कल मैं नॉमिनेशन करूंगा परसों तो उसमें उल्लेख कराऊंगा उसका प्रधान जी आ गए इधर को मेरे प्रधान करणवीर जी हमारे खतौली से आए तो मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि मैं यहाँ आपका भाई हूँ कोई ऐब नहीं मुझ में कोई बुराई नहीं है समझ उंगली उठाने को भी सीना ठोक के आप कह देना